अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है बॉस? ठीक है, ठीक ठाक। आप सुनाए, तबीयत ठीक है? मैंने कहा भाई से खा के आए। मसाला आपका बेहतरीन है। वो मैं टेबल लगवाई है उधर ना आगे। कैसे ये तैयार कर रहे हैं? अच्छा अच्छा, 1000 रुपये केजी। सही है। चले मैं ये देखें जी, ये देखें कैसे जी मसाला कैसे तैयार हो रहा है इसका। A1 जबरदस्त। वाह, ये देखें ये तैयार हो रही है फ्रेश चिकन के साथ तैयार हो रहा है। दोस्त तबीयत ठीक है आपकी? ये YouTube पे लगनी है, ठीक है, फिर देखेंगे।